बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम बनाएंगे वो शानदार चिकन यखनी पुलाव जिसे खाकर आप वाह वाह कर उठेंगे। हम आपको सिखाएंगे यखनी बनाने का वो खास राज जिसमें साबित मसालों और पानी का बेहतरीन तनासुब इस्तेमाल होता है। इस तरकीब से आपका पुलाव बनेगा खुशबूदार, जायके में लाजवाब और चावल का एक एक दाना होगा बिल्कुल खिला खिला, बिल्कुल असली पंजाबी पुलाव की तरह। तो आइए मिलकर बनाते हैं ये शाही पकवान। सबसे पहले हमने ले लिए एक अदद प्रेशर कुकर। इसमें 1 किलो चिकन शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाह। अब इसमें शामिल करेंगे एक अदद प्याज जिसे 4 टुकड़ों में काट लिया हो। बिस्मिल्लाह। लहसुन के 15 जोए और अदरक के चंद मोटे टुकड़े। बिस्मिल्लाह। अब बारी है साबित गरम मसालों की, जिसमें बादियान, इलायची, दारचीनी, लौंग और तेजपात शामिल हैं। साथ ही डालें 1 चाय का चम्मच साबित काली मिर्च। बिस्मिल्लाह। 2 खाने के चम्मच साबित धनिया, 2 खाने के चम्मच सफेद जीरा और 1 खाने का चम्मच भरकर सौंफ। आखिर में 2 चाय के चम्मच नमक और पूरे 2 लीटर पानी डालना है। इस तनासुब का ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह यखनी बड़ी जबरदस्त बनेगी। ये पानी डालकर कुकर को कर देंगे बंद और सिर्फ 4 मिनट के लिए प्रेशर देंगे। 4 मिनट बाद जब प्रेशर खत्म हो जाए तो एहतियात से कुकर का ढकना खोल लेंगे। चिकन के टुकड़ों को बहुत आराम से निकालकर एक तरफ रख लेंगे ताकि ये टूटने न पाए। अब बची हुई यखनी को एक बारीक छलनी से अच्छी तरह छान लेंगे ताकि तमाम मसाले अलग हो जाएं और हमें सिर्फ ये खुशबूदार अरक मिल जाए। तो दोस्तों, अब इसी कुकर में पौना कप तेल डालकर गर्म करेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें 2 दरमियाने साइज के कटे हुए प्याज शामिल कर दें। पुलाव की रंगत खूबसूरत लाने के लिए सबसे जरूरी काम यह है कि प्याज को अच्छा गहरा सुनहरी करना है। जलाना नहीं है, बहुत तेज नहीं करना, लेकिन खूबसूरत सुनहरी करना जरूरी है। चम्मच को मुसलसल जलाते रहें ताकि प्याज हर तरफ से एक जैसा सुनहरी हो जाए और जलने भी ना पाए। जैसे ही प्याज का रंग गहरा होने लगे, इसमें 2 खाने के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर कुछ देर के लिए भून लें। अब जो चिकन हमने निकाल कर रखा था वो इसमें शामिल कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छी तरह भून लें ताकि मसालों का जायका भी चिकन में रच बस जाए। अच्छी तरह भुनाई कर लेने के बाद अब इसमें 4 दरमियाने साइज के टमाटर शामिल करें। साथ ही 2 चाय के चम्मच मजीद नमक, 1 चाय के चम्मच कश्मीरी या आम लाल मिर्च। ये मिकदारें आप एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से ताकि आप जितनी मिर्च खाते हैं उतनी मिर्च डाल सकें। और 1 चाय का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला डाल दें। हल्की आंच पर टमाटर नरम होने तक मसाले को अच्छी तरह भून लें। जब मसाला अच्छी तरह भून जाए फिर 4 अदद हरी मिर्चों को दरमियान से काटकर शामिल करें और सबको मिला लें। लो जी जनाब, अब वक्त है छान कर रखी हुई यखनी को शामिल करने का। अब इस यखनी को इस कुकर में शामिल कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यखनी डालकर तेज आंच पर उबाल आने का इंतजार करें। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे आखिरत का फ़िक्र हो अल्लाह ताला इसका दिल गनी कर देता है और इसके बिखरे हुए कामों को जमा कर देता है और दुनिया इसके पास जलील लौंडी बनकर आती है। जैसे ही उबाल आ जाए इसमें 1 किलो बासमती चावल, जिन्हें हमने आधे से पौना घंटा पहले भिगो दिया था, इनका पानी निकालकर तो इन चावलों को भी हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, अब हमने तेज आंच पर इन चावलों को पकाना है। इसके लिए हम हल्का सा ढकना खुला रखेंगे और चावलों का पानी खुश्क होने देंगे। जब चावलों की सतह पर बुलबुले बनने लगे और हल्के हल्के सुराख बनने लगे तो आंच को बिल्कुल धीमा कर देंगे और इसे तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए दम पर रख देंगे और इसको जबरदस्त किस्म का 25 से 30 मिनट का दम लगा दें। तकरीबन 25 मिनट के बाद चूल्हा बंद करके ढक्कन उठाएं। चावलों पर 1 चुटकी पिसा हुआ गरम मसाला छिड़कें और खुशबू को अच्छी तरीके से अंदर रचाने बसाने के लिए ढक्कन दोबारा 2 मिनट के लिए इसके ऊपर रख दें। 2 मिनट के बाद ढक्कन उठाएं तो वाह क्या ही बात है, जबरदस्त, माशाल्लाह, जबरदस्त किस्म का हमारा पुलाव बनके तैयार है। अब वक्त आता है इसको खोल लेने का। इसको खोलने के लिए जरूरी है कि हम चमचा डालें साइड से और चावलों को खोल लें ताकि दाना रहे साबित और बिल्कुल न टूटने पाए। माशाअल्लाह, जबरदस्त, सुभान अल्लाह, क्या ही कहने। आपका खिला खिला खुशबूदार चिकन यखनी पुलाव तैयार है। अगर आपको असली पंजाबी पुलाव की यह तरकीब पसंद आई है तो जल्दी से इस वीडियो को पसंद करें और अपने प्यारों के साथ भी जरूर शेयर करें। यानी इस वीडियो को जल्दी से एक थम्स अप दें।
और अगर चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अब सब्सक्राइब कर ले और जल्दी से बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और मजीद ऐसी ही मजेदार और जबरदस्त तरकीबों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और माजिद बिलाल को अपनी दुआओं में जरूर याद रखें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।